यह फ्रिज कोका कोला का है। इस फ्रिज में ज़्यादातर दिक्कत पीसीबी का ही आता है। जैसे इस फ्रिज में भी वही दिक्कत है, करंट सप्लाई नहीं हो रहा है, तो पीसीबी से कनेक्शन हटाकर डायरेक्ट कर दिए हैं। लाइट आ गया है और आप सोच रहे होंगे कि पीसीबी से हटा देने के बाद भी कैसे चल रहा है ये फ्रिज। तो जो घरेलू फ्रिज होता है उसका डीसी पीसीबी होता है और इस फ्रिज का एसी पीसीबी होता है, और इस फ्रिज का पीसीबी का कनेक्शन ही हट जाता है, इसलिए डायरेक्ट चल